एक गांव में चूहा और बिल्ली की दोस्ती मशहूर थी, जहां दोनों हमेशा एक दूसरे को परेशान करते रहते थे। एक दिन चूहा सोचता है कि क्यों ना बिल्ली को एक प्यारा सा तोहफा देकर उसे चौंकाया जाए। चूहा एक छोटे से काले रंग के गोले को तैयार करता है, जो देखने में बिल्कुल बिल्ली की आंखों की तरह लगता है। जब बिल्ली ने उस काले गोले को देखा तो वह समझी कि कुछ गड़बड़ है और उसे बहुत सावधानी से देखने लगी। चूहा हंसते हुए बोला, ये तो तुम्हारी आंखों की मूरत है बिल्ली। बिल्ली ने गुस्साए अंदाज में कहा, अगर यह मेरी आंखों का मूरत है तो तुम इसे क्यों छू रहे हो? चूहा शरारती मुस्कान के साथ बोला, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम्हें यह कितना पसंद है। बिल्ली ने सोचा कि यह एक मजेदार खेल हो सकता है और उसने उस काले गोले को अपने पंजों से उठाने की कोशिश की।